स्नीज़ करते वक्त क्या हमारी हार्ट बीट रुक जाती है? कुछ लोग तो स्नीज़ को क्लोजेस्ट थिंग भी कहते हैं डेथ के। तो क्या सच में हमारी धड़कन रुक जाती है? तो इसका जवाब है नहीं। स्नीजिंग के टाइम पर हार्ट बीट तो नहीं रुकती, बट हाँ, हमारी हार्ट बीट खुद को एडजस्ट करने के लिए मोमेंटरीली चेंज होती है, क्योंकि स्नीजिंग से ब्लड फ्लो हार्ट की तरफ थोड़ा डिक्रीज हो जाता है। तो हाँ, हमारी हार्ट बीट तो स्टॉप नहीं होती, बस कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स के लिए ब्लड फ्लो टुवर्ड्स द हार्ट डिक्रीज हो जाता है।